वेलकम बैक टू न्यू व्लॉग। भाई साहब जो भी वीडियो मेरी देख रहा है ना भाई साहब पूरी देख के जानी है। अगर आपको मज़ा ना आए फिर आप कहना, ठीक है। आज माशाल्लाह इबादत की रात थी तो मैं अपने चूज़ों के पास आया हूँ, ठीक है। इधर मैंने भट्टी वगैरह आग शाग लगाई है तो अभी आपको माशाल्लाह दिखाते हैं चूज़े वगैरह अपने। ये अभी इकट्ठे होके बैठे हैं। आज इन्हों की मैं ना कल आपको यार मैं क्या बताऊँ, मेरे पास मैं ना कह नहीं सकता। मेरे इकट्ठे सिर्फ मैं सुबह उठ के नाश्ता करने गया हूँ घर, तो भाई साहब मेरे 22 चूज़े 22 मेरे 22 चूज़े यार मर गए, ठीक है। एक बार तो मेरे पाँव के नीचे से ज़मीन निकल गई। मैंने कहा यार ये चूज़े मर क्यों गए। तो भाई साहब फिर बाद में मुझे पता लगा इन्हों को सर्दी लग रही है, ठीक है। मैंने ना ये पहले मैं सिस्टम वगैरह नहीं करता हूँ, आपको मैं अंदर जाके दिखाता हूँ। तो भाई साहब ये मैं आ गया हूँ अंदर। पहले तो इन्हों को मारता हूँ, ये जो इकट्ठे नहीं होने देना भाई साहब इन्हें। तो भाई साहब माशाल्लाह इधर मैं अभी आग वगैरह जला के गया हूँ 2 से 3 बार। अब मैंने आग जलाई है एक बार। इंशाल्लाह सुबह मैं एक ऐसा सेटअप करूँगा, वो भी आपको मैं वीडियो में दिखाऊँगा। तो भाई साहब मेरे चूज़े मर गए थे सुबह, तो मुझे बहुत दुख हुआ। उन्हों की मैं वीडियो नहीं बना सका, मेरा दिल ही नहीं कर रहा था, ठीक है। तो जो मैंने अपनी सील वगैरह मुर्गियाँ रखी हैं यार, उन्हें नहीं देखने का दिल कर रहा था जैसे इधर चूज़े मरे हैं, ठीक है। तो भाई साहब ये फिर मैं लेके आया हूँ एक मीटर। ये मुझे एक दोस्त ने बताया ये मीटर लेके आना। अभी इसकी मेरे ख्याल टेम्परेचर है 27.8, ठीक है। तो 34 से 35 डिग्री ना होने चाहिए, ठीक है, टेम्परेचर। तो अभी मेरे पास इतना ही है, क्योंकि यार सुबह मैं एक और भट्टी लगाऊंगा, फिर आपको आप भाइयों को सबको ना दिखाऊंगा, ठीक है। तो वीडियो आपने पूरी देखनी है। तो इंशाल्लाह जो कल मैं व्लॉग डालूंगा ना, उस व्लॉग के अंदर मैं बताऊंगा मैं कौन कौन सी दवाइयाँ दे रहा हूँ इन्हें, ठीक है। तो भाई साहब एक आपको मज़े की बात बताऊँ, मैंने इन चूज़ों को वैक्सीन नहीं करवाई, ठीक है। ये माशाल्लाह आज इनों का मेरे ख्याल ये 7वां 8वां दिन है, ठीक है। वैक्सीन नहीं कराई। मैंने एक डॉक्टर से रब्ता किया था, उसने कहा यार अब रहने दो आप वैक्सीन कराने को, ये ना आप ऐसे ही पाल लो। ये मैं एक प्रैक्टिकल कर रहा हूँ, तो देखें अल्लाह करे ये पल जाएं सारे, ठीक है। मेरे पैसे तो पूरे करें यार। तो इंशाल्लाह आपको कल वाले व्लॉग में ना इसकी इनों की दवाइयाँ और पूरी फीड कौन सी डालता हूँ हर चीज़ आपके लिए ओके करूँगा। तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। तो बाय बाय, टाटा।